उन्हें चाहना मेरी कमज़ोरी है कि उन्हें चाहना मेरी कमज़ोरी है। उनसे कह नहीं पाना मेरी मजबूरी है कि उनसे कह नहीं पाना मेरी मजबूरी है। वो क्यों नहीं समझते मेरी खामोशी कि वो क्यों नहीं समझते मेरी खामोशी। क्या प्यार का इजहार करना ज़रूरी है? क्या प्यार का इजहार करना ज़रूरी है?